नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube चैनल पर। साथियों, आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं उन सभी अभ्यर्थियों के लिए जिनका LDC 2024 भर्ती के लिए टाइपिंग के लिए चयन हुआ है, अर्थात वे सभी अभ्यर्थी जो टाइपिंग के लिए क्वालिफाई कर पाए हैं, उन सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आया हूँ। इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को टाइपिंग के बाद कट ऑफ की संभावना क्या रहेगी, उसके अलावा टाइपिंग गाइडलाइन में क्या क्या बदलाव किया गया है और गाइडलाइन में बदलाव के साथ साथ आप सबको टाइपिंग के समय क्या क्या ध्यान रखना होगा, ये सब जानकारी मैं आपको यहाँ प्रोवाइड करने वाला हूँ। इसके लिए आप सभी इस वीडियो को कंप्लीट देखें ताकि जो भी डाउट्स आपके माइंड में है उसे आप बाहर कर पाएँ। साथियों, सबसे पहली बात मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ कि टाइपिंग के बाद में सभी अभ्यर्थी इस बात को नोटिस में रखें कि पेपर में जितनी कट ऑफ गई हैं, पेपर की कट ऑफ के बाद लगभग आप मान के चलिए 100 मार्क्स प्रत्येक कैटेगरी में कट ऑफ बढ़ेगी टाइपिंग के बाद। निश्चित रूप से इससे अधिक संभावना है, लेकिन इससे कम किसी भी कंडीशन में नहीं रहेगी। अब कट ऑफ का जो वीडियो है इंडिविजुअल में बाद में बनाऊंगा। फिलहाल यहाँ अपन टाइपिंग के बारे में बात करते हैं। तो टाइपिंग की जो गाइडलाइन LDC भर्ती 2018 में जो गाइडलाइन आई थी वो, और LDC भर्ती 2024 में जो गाइडलाइन आई है, उसमें सबसे महत्वपूर्ण अंतर क्या है, क्या क्या बदलाव हुए हैं, उसके बारे में जानेंगे। सबसे पहला जो डिफरेंस है वो आपके सामने ये है कि पिछली वाली LDC भर्ती में टाइपिंग और स्किल टेस्ट के लिए अलग से फॉर्म भरवाया गया था, जो कि इस बार नहीं है। इस बार में संभावना ऐसी है कि टाइपिंग या स्किल टेस्ट के लिए फॉर्म भरने का जो विज्ञापन है, संभावना है वो अलग से आए। तो उस विज्ञापन के बारे में जानकारी देखते रहें। अगर नहीं आता है अलग से विज्ञापन तो आप ये मान के चलिए कि इस बार टाइपिंग टेस्ट और स्किल टेस्ट के लिए कोई अलग से फॉर्म नहीं भरना होगा। पिछली वाली LDC भर्ती में ऐसा हुआ था कि टाइपिंग और स्किल टेस्ट के लिए अलग से फॉर्म भरा गया था। सेकंड जो अंतर है दोस्तों वो ये है कि पिछली वाली LDC भर्ती में MS वर्ड 2010 का प्रयोग किया गया था टाइपिंग और स्किल टेस्ट के लिए, जबकि इस बार MS वर्ड 2013 और MS एक्सेल 2013 का प्रयोग किया गया है। तो पिछली भर्ती में एक्सेल का प्रयोग नहीं किया गया था, इस भर्ती में एक्सेल को जोड़ दिया गया है। तो थोड़ा स्किल टेस्ट में आपको इम्प्रूवमेंट करना होगा। अब एक और बात जो महत्वपूर्ण आपको ध्यान रखनी है कि टाइपिंग में, इंग्लिश की टाइपिंग में आपके सामने 500 वर्ड फिक्स टाइप करने होंगे। 500 वर्ड से अधिक वर्ड आपको स्क्रीन पर नहीं मिलेंगे, इसलिए आपको टाइपिंग स्पीड का ध्यान रखने के साथ साथ टाइपिंग की जो एक्यूरेसी है उसको मेंटेन करना होगा। ये आपके लिए बहुत ज़रूरी होगा, क्योंकि बहुत से विद्यार्थी हैं जिनकी टाइपिंग बहुत अच्छी है, परंतु वो स्पीड को तेज रखने के हिसाब से कुछ गलतियां कर जाते हैं। तो उन गलतियों को से बचने के लिए आप ध्यान रखें कि टाइपिंग स्पीड को मेंटेन रखते हुए आपको केवल 500 वर्ड टाइप करने हैं। उसके लिए आपके पास टाइम रहेगा 10 मिनट का। ध्यान रखिएगा, स्पीड मेंटेन रखें लेकिन गलतियां कम से कम करें। उसी प्रकार से हिंदी में आपके पास 400 वर्ड्स होंगे टाइप करने के लिए, टाइम वही रहेगा 10 मिनट का। ध्यान रखिएगा, एक्यूरेसी आपके लिए बहुत बड़ा फैक्टर होगा। यहाँ पर एक्यूरेसी को कंप्लीटली आपको मेंटेन करना होगा। अगली बात मैं आपके सामने ला रहा हूँ कि कौन कौन सी कीज लॉक रहेगी जो आप वहाँ यूज नहीं कर पाओगे। तो उसके लिए आप यहाँ ध्यान रखिएगा कि कट, कॉपी और पेस्ट वाली तीनों कीज वहाँ पर लॉक रहेगी जो कीबोर्ड में होती है। कीबोर्ड की बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो ये तीनों कीज लॉक रहेगी, इसमें आप शॉर्ट की का यूज नहीं कर पाएंगे। उसी प्रकार से माउस का जो राइट क्लिक है वो भी लॉक रहेगा। थर्ड बात है सेलेक्ट ऑल का जो की है, कंट्रोल एच जब बोलते हैं, कंट्रोल A वाली की वहाँ पर लॉक रहेगी, इसका भी ध्यान रखिएगा।
और उसके अलावा सारी जो फंक्शन की हैं वो भी लॉक रहेगी। इन कीज के अलावा आपके पास लॉगिन करने के बाद में प्रैक्टिस का टाइम रहेगा, तो उस टाइम पे आप कीबोर्ड की प्रत्येक की को ध्यान से चेक कर लें, ताकि आपको ये मालूम रहे कि कीबोर्ड की सभी की प्रॉपर वर्क कर रही हैं या नहीं कर रही है। अगर आपको लगता है कि कीबोर्ड की कीज प्रॉपर वर्क नहीं कर रही हैं या बहुत ज़्यादा हार्ड प्रेस हो रही हैं, तो इसके लिए आप अपने रूम का जो विक्षक होगा उसके माध्यम से आप चाहे तो आपका जो कीबोर्ड है वो चेंज करवा लेना, ताकि आपको समस्या ना आए। उसके बाद में इस पिछली वाली जो एलडीसी बढ़ती थी उसमें कंट्रोल जेड वाला ऑप्शन अवेलेबल नहीं था, अर्थात अंडू रिडू का जो ऑप्शन होता है वो ऑप्शन नहीं था। इस बार कंट्रोल जेड वाला ऑप्शन दिया गया है, अर्थात अगर स्किल टेस्ट में आपको ऐसी कोई संभावना लगती है कि मुझे कंट्रोल जेड के माध्यम से अंडू करना है, तो आप इस बार कर पाओगे, जो कि पिछली वाली एलडीसी भर्ती में नहीं था। अगली बात आप सबके लिए जो महत्वपूर्ण है कि टाइपिंग के दौरान आपको किसी भी कंडीशन में अल्ट और कंट्रोल की का यूज नहीं करना है, और टाइपिंग में कभी भी अल्ट प्लस शॉर्ट की वाली जो नंबर की वाली जो वर्ड आते हैं वो टाइपिंग में आपको देखने को नहीं मिलेंगे। ये जो महत्वपूर्ण बातें हैं आपको ध्यान रखनी है। और स्किल टेस्ट में आप सभी के सामने अल्ट की यूज करने के विकल्प अवश्य आएंगे, क्योंकि कई सारे वर्ड्स ऐसे होते हैं जो अल्ट प्लस नंबर की से टाइप करने होते हैं। तो स्किल टेस्ट में आपके लिए ये ऑप्शन अवेलेबल रहेगा, लेकिन टाइपिंग टेस्ट में ध्यान रखें कि इस प्रकार का कोई वर्ड नहीं आएगा। एक समस्या बच्चों की ये रहती है कि क्या हम बैक स्पेस को यूज कर पाएंगे। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, जब तक आप स्पेस बार अथवा एंटर की यूज नहीं करते हैं तो आपके पास किसी भी एरर को सही करने के लिए बैक स्पेस को यूज करने का ऑप्शन रहेगा। लेकिन यदि आपने स्पेस बार अथवा एंटर की इस्तेमाल कर ली तो फिर आपके पास बैक स्पेस को यूज करने का विकल्प हट जाएगा। तो ध्यान रखिए, अगर आपकी टाइपिंग जो स्पीड है अच्छी है तो आप ध्यान रखिए कि कम से कम गलतियां करें ताकि आपके पूरे मार्क्स आए। अदरवाइज गलतियां करने के बाद में मार्क्स तो कटना निश्चित है। तो ध्यान रखिए कि स्पीड को मेंटेन रखते हुए अगर आपको लग रहा है कि कुछ गलतियां हो रही है, मुझे बैक स्पेस यूज करना है, तो ध्यान रखिएगा हर चीज़ को आराम से टाइप करिएगा। जिन अभ्यर्थियों की स्पीड कम है, अभी टाइम है लगभग 1 महीना, तो आराम से आप अपनी टाइपिंग को टाइम देते रहें, संभावना है कि आपकी जो स्पीड है वो अच्छी हो जाएगी। अब टाइपिंग जो इंग्लिश टाइपिंग है उसमें आपको 0.05 मार्क्स पर वर्ड मिलेगा सही टाइप करने पर, और हिंदी में आपको 0.0625 मार्क्स टाइपिंग में मिलेगा पर वर्ड सही होने पर। तो यहाँ पर वो जो बात मैंने आपसे कही थी कि एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा मैटर करेगी, क्योंकि हाई कोर्ट एलडीसी की टाइपिंग में और चैन बॉडी टाइपिंग में यही अंतर है कि हाई कोर्ट एलडीसी की टाइपिंग में आपको की प्रेस काउंट करनी होती है और की प्रेस के आधार पर वहाँ प्रत्येक 5 की पर एक वर्ड काउंट होता है। परंतु इस एलडीसी भर्ती में चाहे वर्ड 5 की का हो चाहे वर्ड 10 की का हो, यहाँ पर वर्ड वर्ड काउंट होगा, न कि की प्रेस काउंट होगी। तो इस बात को ध्यान रखिए कि वर्ड में अगर कोई एक गलती भी है तो वो काउंट नहीं होगी। उस एक गलती के चक्कर में पूरा वर्ड आपका रॉन्ग हो जाएगा। हालांकि गाइडलाइन में ऐसा नहीं बताया गया है। गाइडलाइन में कहा गया है जैसे मान लीजिए DSSS भी आपसे गलती से टाइप हो गया, जबकि वहाँ वर्ड केवल DSB था, तो DSB वर्ड को सही मान के बाकी चीज़ों को माइंड से निकाल दिया जाएगा, अर्थात आपका जो करेक्शन है उसको छोड़ दिया जाएगा। केवल DSB को ही वो काउंट करेंगे सही वर्ड के रूप में। परंतु आप इस चीज़ को ध्यान रखें कि अगर आपने टाइपिंग प्रैक्टिस कर ली, कीबोर्ड चेक कर लिया, तो आपको की के बारे में आइडिया हो जाएगा, जिससे आपको ये समस्या नहीं आएगी कि कीबोर्ड हार्ड है या सॉफ्ट है। क्योंकि अपन टाइपिंग प्रैक्टिस करते हैं तो वहाँ कौन सा कीबोर्ड यूज़ करते हैं और वहाँ कौन सा कीबोर्ड आएगा। ये सब जो मोटी मोटी बातें मैंने आपको बताई है, इन सब का ध्यान रखिए। और MS एक्सेल
जो नया जोड़ा गया है उस पर ध्यान रखें, क्योंकि संभावना है कि कुछ अच्छे क्वेश्चन आ जाए एग्जाम में। और स्किल टेस्ट में 15 क्वेश्चन पर सब्जेक्ट में आएगा, अर्थात 15 क्वेश्चन हिंदी में और 15 इंग्लिश में, जो कि पूरे 25 मार्क्स के होंगे। और टाइपिंग प्लस स्किल टेस्ट के प्रत्येक पार्ट में पासिंग मार्क्स के लिए 9 मार्क्स लाने अनिवार्य हैं। जबकि जो अभ्यर्थी कैटेगरी में आते हैं, अर्थात एससी और एसटी वाले अभ्यर्थियों के लिए 5% की छूट रहेगी पासिंग मार्क्स में। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा भी अगर आपको कोई डाउट लगता है तो आप आराम से कमेंट बॉक्स में जाइए, कमेंट कीजिए और जानकारी ले सकते हो। एलडीसी की टाइपिंग के बाद में कट ऑफ का जो वीडियो है आपको बाद में मिलेगा।